इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा काफ़ी बिग लेंथ है और मैं नहीं चाहता कि ये मुझे बाइट करे, क्योंकि सांप के साथ हमेशा आपको डिस्टेंस, दूरी, समझदारी, एक्सपर्ट की हमेशा ज़रूरत पड़ेगी। और आपको एक और बात बता दूं, अगर सांप कहीं भी बाइट करे तो सीधा आपको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल ही जाना है, क्योंकि भारत में पाए जाने वाले वेनमस सांप बहुत ही मोस्टली वेनमस स्नेक होते हैं। यह है इंडियन स्पेक्टिकल कोबरा। मैं इसको पेड़ पे छोड़ूंगा, हाँ, क्योंकि प्रकृति ही इसकी सबसे बड़ी देन है और प्रकृति के साथ ये काफ़ी खुश रहेगा। तो मेरे भाई, आपको यही निकलना है। चलिए।